जिसने कहा था कभी तेरे साथ ही जीना है, तेरे साथ ही मरना है, अपनी मोहब्बत में कभी जुदाई मत देना। फिर आज कौन सी कमी रह गई मेरी मोहब्बत में, जो उसने कहा आज के बाद मुझे दिखाई मत देना। और गमों के बादलों में डूबा हूँ, न जाने क्यों लोगों को मेरे चेहरे पर खुशी लगती है। कि गमों के बादलों में डूबा हूँ, न जाने क्यों लोगों को मेरे चेहरे पर खुशी लगती है। और मोहब्बत सुकून समझकर कर ली साहब, अब तो खुदकुशी लगती है।